हेलो माइनर्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? आई होप आप सब ठीक ही होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मिस फायर किसे कहते हैं, मिस फायर कौन से रीजन के कारण होते हैं और इसके क्या प्रिकॉशन है, और मिस फायर अगर हो गया है तो डीलिंग कैसे करेंगे, यानी मिस फायर को डील कैसे करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर दोस्तों आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि दोस्तों मैं माइनिंग रिलेटेड वीडियोस इस चैनल में लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग समझेंगे कि मिस फायर क्या होता है, यानी परिभाषा क्या है मिस फायर का, डिफिनेशन ऑफ मिस फायर। तो आसान भाषा में समझाना चाहता हूं दोस्तों, जब कोई शॉर्ट होल में हम लोग जब एक्सप्लोसिव को फील करते हैं और डिटोनेटर से कनेक्ट करते हैं, और उस डिटोनेटर को क्या करते हैं, एक्सप्लोडर से कनेक्ट करते हैं, तब क्या होता है, जब एक्सप्लोड होता है तो डिटोनेटर क्या होता है कि एक्सप्लोसिव को एक्सप्लोड नहीं कर पाता है। तो जितना भी एक्सप्लोसिव हम लोग इंटायर चार्ज ऑफ द एक्सप्लोसिव, यानी इंटायर चार्ज होल में जो डाले हैं, चार्ज किए हैं, वो क्या होता है कि फेल हो जाता है, मतलब एक्सप्लोड नहीं कर पाता है, फ्रेगमेंट नहीं हो पाता है। तो इस फिनोमिना या इस कंडीशन को ही मिसफायर बोलते हैं। यानी कि व्हेन अ डिटोनेटर फेल्स टू एक्सप्लोड और आफ्टर एक्सप्लोडिंग फेल्स टू ब्लास्ट द चार्ज, देन द कंडीशन इज मिसफायर। जब कोई डिटोनेटर क्या होता है कि एक्सप्लोसिव को एक्सप्लोड नहीं कर पाता है, वो फेल हो जाता है एक्सप्लोड करने से, या एक्सप्लोडिंग होने के बाद क्या होता है, ब्लास्टिंग फेल हो जाता है इंटायर चार्ज ऑफ द ब्लास्ट होल में। तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, हम लोग मिसफायर बोलते हैं। यानी कि हम लोग सब चीज़ किए, चार्जिंग किए हैं, लेकिन ब्लास्टिंग के दौरान क्या हुआ कि मतलब डिटोनेटर एक्सप्लोसिव को एक्सप्लोड करने में फेल हो गया। तो इसी कंडीशन को हम लोग मिसफायर बोलते हैं। तो आप लोग समझ गए होंगे मिसफायर का डेफिनेशंस। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि मिसफायर किस किस कारण या किस किस रीजंस के कारण होते हैं, यानी कॉजेज ऑफ मिसफायर या रीजन ऑफ मिसफायर। तो पहला है फॉल्टी कनेक्शन। यानी दोस्तों, जब हम लोग क्या करते हैं कि अगर हम सर्किट ही कंप्लीट नहीं किए, कनेक्शन ही कंप्लीट नहीं किए हैं, यानी फॉल्टी कनेक्शन है, तो मिसफायर होने का चांसेस बढ़ जाता है। ठीक है। उसके बाद डिफेक्टिव एक्सप्लोडर, यानी जो एक्सप्लोडर से हम लोग ब्लास्ट करना चाहते हैं वही एक्सप्लोडर क्या है, डिफेक्टिव है, तो वो क्या हो जाएगा, मिसफायर होने का चांसेस हो जाएगा। डिफेक्टिव डिटोनेटर, यानी डिटोनेटर अगर आपका डिफेक्टिव है, खराब है, तो डिटोनेटर खराब होने के कारण भी क्या होता है, मिसफायर होने का चांसेस बढ़ जाता है। अगर मान चलिए चौथा है डिफेक्टिव एक्सप्लोसिव। यानी कि मान लीजिए कि एक्सप्लोसिव आपका मतलब एक्सपायरी है, एक्सप्लोसिव गुड कंडीशन वाला नहीं है, तब क्या होगा कि मतलब मिसफायर होने का चांसेस ज़्यादा है, डिफेक्टिव एक्सप्लोसिव। ठीक है। पांचवा है डिफेक्टिव शॉर्ट फायरिंग केबल। यानी कि जिस केबल से आप शॉर्ट फायरिंग करना चाहते हैं, यानी कि ब्लास्टिंग करना चाहते हैं, वही केबल क्या है, आपका डिफेक्टिव है, तो मिसफायर होने का चांसेस बढ़ जाएगा। ठीक है। यानी कि इसी कारण क्या होता है, इस जो कारण हम बता रहे हैं, यही कारण से क्या होता है, मिसफायर होने का चांसेस होता है। शॉर्ट सर्किट ड्यू टू बैड इंसुलेशन ऑफ केबल। यानी जो भी शॉर्ट फायरिंग केबल यूज कर रहे हैं वो इंसुलेशन नहीं है, मतलब इंसुलेटेड नहीं है, कहीं पर तार छिला हुआ है, या मतलब शॉर्ट सर्किट हो सकता है उसके कारण। ठीक है। तो ये सब हम लोग समझें मिसफायर के रीजंस, यानी किस किस कारण से मिसफायर होते हैं। अब आते हैं इससे कैसे सावधानियां लेंगे, यानी प्रिकॉशन क्या है। प्रिकॉशन अगेंस्ट मिसफायर शॉर्ट्स, यानी कि जब मिसफायर नहीं होना है, मतलब मिसफायर होने नहीं देना, तो क्या क्या प्रिकॉशन लेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, गुड कंडीशन में है वो एक्सप्लोसिव का यूज हम लोग करेंगे, ताकि मिसफायर होने का चांसेस कम हो, और मतलब प्रिकॉशन हो सके, हम लोग बच सके मिसफायर होने से। डिटोनेटर शुड बी ऑफ स्पेसिफाइड क्वालिटी एंड इन प्रॉपर कंडीशन। या जो भी डिटोनेटर हम यूज करेंगे वो स्पेसिफाइड क्वालिटी का होना चाहिए और प्रॉपर कंडीशन का होना चाहिए। जो भी शॉर्ट फायरिंग केबल हम लोग यूज करेंगे उसको प्रॉपरली क्या कर लेंगे, हम लोग चेक कर लेंगे कि शॉर्ट फायरिंग केबल क्या है, इंसुलेटेड है कि नहीं है। ठीक है। एक्सप्लोडर शुड डिलीवर द रिलेटेड वोल्टेज एंड करंट। जो भी एक्सप्लोडर हम लोग यूज करेंगे, देखेंगे कि उसमें प्रॉपर ढंग से वोल्टेज या करंट मिल रहा है कि नहीं, कि वो एक्सप्लोडर सारे होल्स को ब्लास्ट कर पाएगा कि नहीं, ये हम लोग चेक कर लेंगे। ठीक है। उसके बाद क्या है, प्रॉपर स्टीमिंग प्रोसीड्यूर टू बी अडोप्टेड एंड स्टीमिंग शुड बी डन बाय स्पेसिफाइड स्टीमिंग मटेरियल। यानी कि जो भी हम लोग होल में, शॉर्ट होल में स्टीमिंग करेंगे, वो हम लोग स्टीमिंग प्रॉपर प्रोसीड्यूर से करेंगे, और प्रॉपर वे में करेंगे, और सही ढंग से करेंगे, प्रॉपर स्टीमिंग करेंगे। यानी कि जितना स्टीमिंग चाहिए मटेरियल उतना ही देंगे। ठीक है। यानी कि जो स्पेसिफाइड मटेरियल होगा, जो भी स्पेसिफाइड स्टीमिंग मटेरियल होगा उसका यूज करेंगे, जैसे क्ले एंड एसेंट्स जो भी होगा उसका यूज हम लोग करके मिसफायर होने से बच जाएंगे। सुटेबल कनेक्शन ऑफ द सर्किट टू बी चेक बिफोर फायरिंग। फायरिंग करने से पहले क्या करेंगे, हम लोग जो भी कनेक्शन किए हैं उस सर्किट को अच्छे से चेक कर लेंगे।
तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, मिस फायर होने से बच सकते हैं। आशा करते हैं दोस्तों आप सभी को मिस फायर का डेफिनेशन, मिस फायर कौन से रीजन के कारण होते हैं और मिस फायर के प्रिकॉशन तो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ चुकी होगी। तो दोस्तों चलिए हम लोग अब मिस फायर को कैसे डील करना है तो हम लोग डिस्कस करते हैं। यानी कि अगर मिस फायर हो गया है तो उसको हम लोग कैसे डील करते हैं। तो यानी कि पहला क्या है, मिस फायर, डीलिंग विथ मिस फायर। ये दोस्तों डीलिंग होगा, DAL होगा, T नहीं होगा, डीलिंग होगा, स्पेलिंग देख लीजिएगा, डीलिंग। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जिस एरिया में मिस फायर हुआ है, यानी कि मान चलिए ये एरिया है, ये एरिया है, ठीक है, ये एरिया में क्या हो, मिस फायर हुआ है, ठीक है, मिस फायर हुआ है। तो इस एरिया में कोई भी पर्सन को क्या करना है, अलाउ नहीं होने देना है, मतलब जाने नहीं देना है। अगर इन केस ऑफ इलेक्ट्रिक शॉर्ट फायरिंग से अगर ब्लास्टिंग किए हैं, यानी कि इन केस ऑफ इलेक्ट्रिक शॉर्ट फायरिंग से अगर ब्लास्टिंग किए हैं तो उसके कारण अगर मिस फायर होता है तो पर्सन को 15 मिनट तक उस प्लेस में जाने नहीं देना, अलाउ नहीं करना है, ठीक है। लेकिन इन केस ऑफ सेफ्टी फ्यूज से अगर फायरिंग किए हैं, यानी सेफ्टी फ्यूज से फायरिंग किए हैं, तो उस कंडीशन में क्या करना है, 30 मिनट तक किसी भी पर्सन को इस प्लेस में जाने नहीं देना है, ठीक है दोस्तों। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट, ऑल दी इंट्रांस, जितना भी इंट्रांस है, माइंस का मतलब इस एरिया में फायरिंग होती, मिस फायर हुआ है, तो इस इंट्रांस में किसी भी पर्सन को जाने तो नहीं देना है और इस एरिया को, मिस फायर वाले प्लेस को क्या करना है कि फेंस कर देना है, यानी कि तार उससे घेर देना है, ठीक है। उसके बाद बोलता है कि जब हम लोग तार से या फेंसिंग कर देंगे, फेंसिंग करने के बाद क्या करेंगे कि जो भी मिस फायर हुआ है उस कनेक्शन को देखेंगे, किस कारण हुआ है, डिटोनेटर को देखेंगे, यानी कि प्रॉपरली ढंग से हम लोग क्या करेंगे, कनेक्शन को हम लोग फिर से हम लोग प्रॉपर ढंग से मेक कर लेंगे, बना लेंगे और फिर हम लोग क्या करते हैं, दूसरा अटेम्प्ट तैयार करते हैं, ब्लास्ट करते हैं। लेकिन अगर उस कंडीशन में भी मिस फायर होता है या उस मिस फायर मतलब हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या करते हैं, मिस फायर जो होल है, मिस फायर शॉट होल है, उसके 30 सेंटीमीटर के दायरा में, कितना, 30 सेंटीमीटर के दायरा में एक अनदर होल करते हैं, जिस होल का नाम होता है रिलीविंग होल, ठीक है। ये किसके प्रेजेंस में किया जाता है, रिलीविंग होल। तो ये न्यू होल जो होता है, रिलीविंग होल, ये हम लोग शॉर्ट फायर के प्रेजेंस में करते हैं और सेम ड्रिल के द्वारा किया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि सेम ड्रिलर और शॉर्ट फायरर इस मिस फायर के प्रॉपर डायरेक्शन को अच्छी तरह से जानते हैं। अगर इसके प्रेजेंस में नहीं किया जाएगा तो जो नया होल कर रहे हैं उसको इम्प्रॉपर डायरेक्शन में होगा और जो ड्रिल बिट है वो जो मिसफायर्ड शॉट है उससे जाकर मिल जाएगा और एक्सप्लोड कर सकता है। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, जब भी हम रिलीविंग होल मारते हैं तो 30 सेंटीमीटर के दायरा में, तो वो हमेशा हम लोग शॉर्ट फायरर और सेम ड्रिल के प्रेजेंस में ही मारते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, इस रिलीविंग होल में क्या करते हैं हम लोग, इस रिलीविंग होल में क्या करते हैं, एक्सप्लोसिव को फिल करते हैं, डिटोनेटर से कनेक्ट करते हैं और हम लोग ब्लास्ट करते हैं। आफ्टर ब्लास्टिंग के बाद क्या होता है कि जो शॉर्ट फायर के प्रेजेंस में हम लोग क्या करते हैं, काटे जो होता है एक्सप्लोसिव काटे, जो डिटोनेटर को क्या करते हैं, प्रॉपर्ली ढंग से चेक करते हैं, कि मतलब सर्च कर लेते हैं। अगर वो सर्चिंग के दौरान वो क्या होता है, ट्रेस हो जाता है, मतलब मिल जाता है, तो उसको क्या करते हैं, प्रॉपर्ली सरफेस में क्या करते हैं, उसको ले जाते हैं, उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, उसको हम लोग डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। लेकिन इन केस ऑफ क्या होता है कि वो मतलब ट्रेस नहीं हुआ, मतलब वो मिला नहीं, तो उस कंडीशन में क्या करते हैं कि हम लोग जितना भी ब्लास्टर मटेरियल है उसको क्या करते हैं, टब में क्या करते हैं, लोड कर देते हैं। लोड करने के बाद क्या करते हैं, सरफेस में उसको डिस्पेच कर देते हैं। कहाँ पर, सरफेस में उसको डिस्पेच कर देते हैं। जो टब है उसको क्या करते हैं, मार्क कर लेते हैं, यानी कि क्रॉस से या कुछ साइन से कि इस टब में मिसफायर्ड मटेरियल से, ठीक है। और क्या करते हैं, सरफेस में उसको ले जाने के बाद क्या करते हैं, उसको हम लोग कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देते हैं, उसको सर्चिंग करने के बाद, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है कि मिसफायर्ड डील होता है, समझ गए दोस्तों। तो देखिए, इफ द मिसफायर्ड शॉट डज नॉट एक्सप्लोड, अगर मिसफायर्ड शॉट एक्सप्लोड नहीं होता है तो उस कंडीशन में जो शॉट होल है उससे हम लोग क्या करते हैं कि एक अनदर होल क्रिएट करते हैं, जिस होल का नाम होता है रिलीविंग होल, जो कि 30 सेंटीमीटर के दायरा में होता है, ठीक है। ये जो होल होता है वो किसके प्रेजेंस में किया जाता है, ये होल जो होता है, ये न्यू होल जो होता है वो शॉर्ट फायर के प्रेजेंस में और सेम ड्रिल के प्रेजेंस में होता है। क्यों होता है, क्योंकि दोस्तों हु नाउ द डायरेक्शन ऑफ द मिसफायर्ड होल सो दैट ड्यूरिंग ड्रिलिंग द ड्रिल बिट डिड नॉट टच द मिसफायर्ड चार्ज। ऐसा इसलिए हो जाता है क्योंकि दोस्तों कि ड्यूरिंग ड्रिलिंग के दौरान क्या होता है, जो ड्रिल बिट है वो मिसफायर्ड चार्ज से टच ना हो जाए, ठीक है। उसके बाद क्या बोलता है
कि आफ्टर ब्लास्टिंग के बाद क्या होता है कि हम लोग अच्छी तरह से क्या करते हैं, केयरफुल मिसफायर कार्टेज और डिटोनेटर क्या करते हैं, शॉर्ट फायर के प्रेजेंस में उसको चेक कर लेते हैं। और अगर वो मिसफायर एक्सप्लोसिव ट्रेस हो गया, मतलब वो मिल गया, तो उस कंडीशन में क्या करते हैं, सरफेस में उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। लेकिन इन केस ऑफ अगर वो नहीं मिलता है, अगर वो ट्रेस नहीं होता है, तो उस कंडीशन में क्या करते हैं कि हम लोग लोडेड कर देते हैं, मतलब जितना भी मिसफायर मटेरियल है उसको टब्स में क्या करते हैं, लोडेड कर देते हैं। टब्स में क्या करते हैं, लोड कर देते हैं, मिसफायर मटेरियल को लोड कर देते हैं और उसको क्या करते हैं, सरफेस में मतलब डिस्पेच कर देते हैं। कहाँ पर, सरफेस में, ठीक है, सरफेस में डिस्पेच कर देते हैं। और सरफेस में अगेन वो अनएक्सप्लोडेड मटेरियल जो भी है, मिसफायर मटेरियल, उसको क्या करते हैं हम लोग, सर्च करते हैं और फाइनली उसको क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से क्या करते हैं हम लोग, मिसफायर को डीलिंग करते हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से क्या करते हैं हम लोग, मिसफायर को डीलिंग करते हैं कि मिसफायर अगर हो गया है तो उससे कैसे हम लोग डील करेंगे। तो आशा करते हैं दोस्तों आप लोगों को मिसफायर डेफिनेशन, मिसफायर कौन से रीजन के कारण होते हैं, मिसफायर का प्रिकॉशन क्या है, मिसफायर कैसे हम लोग डील करते हैं, ये सभी चीज़ें आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर दोस्तों ऐसे ही वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि दोस्तों मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना है, तब तक के लिए जय हिंद।